वेलकम है आप सभी का हमारे YouTube चैनल फैक्ट जे फॉर यू में। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही मजेदार होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज हम आपको बताएंगे छींकते समय दो क्या चीजें आपकी बॉडी के साथ होती हैं। जी हाँ दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखें। अगर आप पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। क्या आपको पता है छींकते समय हमारी बॉडी के साथ क्या रिएक्ट होता है? फैक्ट नंबर 1 दोस्तों, जब भी हमें छींक आती है तो हमारा दिल 1 मिली सेकंड के लिए रुक जाता है। फैक्ट नंबर 2 जी हाँ दोस्तों, दूसरा कोई भी इंसान आंख खुली रखकर छींक नहीं सकता। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।